मैं फरमान। आज मैं मेरे यूट्यूब चैनल अर्श इन्फोटेक पे आपके लिए लेके आया हूँ। एक गेमिंग पीसी बिल्ड करके दिखाऊंगा और बताऊंगा उसमें क्या क्या चीज़ उसमें इंस्टॉल्ड और बिल्ड कर रहा हूँ। आज हमारे साथ है जिनको मैं बिल्ड करके दूंगा हमारे साजिद सर। इजी साइंस है, इजी साइंस के फाउंडर हैं। उन्होंने मुझे बताया था मुझे कोई पीसी चाहिए अच्छा सा। चलो चलते हैं साजिद सर की तरफ। बहुत बहुत धन्यवाद आपका फरमान जी। आज हम देखिए अर्श इन्फोटेक पर आए हैं। मैं अपना एक यूट्यूब चैनल है मेरा इजी साइंस नाम से, जिस पर अभी अपना एक डिजिटल स्टूडियो बना रहे हैं बच्चों को ऑनलाइन स्टडी के लिए। अब लाइव स्ट्रीमिंग के लिए मुझे एक पीसी की जरूरत थी जिसमें अच्छे से लाइव स्ट्रीम कर सके 1080p पर 60 fps के साथ, या फिर 4K तक की। अपने पास 4K का जैसा कैमरा है, तो उसके लिए कौन सा पीसी मेरे लिए बेस्ट हो सकता था। मैंने अपना बजट इनको बताया और उस बजट में जो बेस्ट से बेस्ट प्रोडक्ट हो सकता था इन्होंने मुझे प्रोडक्ट ही बना कर दिया है। जो कौन सा प्रोसेसर है, हमें तो हम टीचर हैं, हमें इतनी नॉलेज नहीं होती कि कौन सा एक टेक्निकल प्रोडक्ट कौन सा हमारे लिए बेस्ट है। तो इसलिए मैंने इनसे कांटेक्ट किया। काफ़ी अच्छा एक रिव्यूज़ मैंने इनके देखे थे पहले, इससे पहले भी काफ़ी सारे पीसी इन्होंने बिल्ड किया, तो उनका जैसे रिव्यू जिनसे भी मैंने लिया तो काफ़ी अच्छा रिव्यू मिला। तो मुझे लगा कि नहीं, मुझे मेरा पीसी यहीं से बिल्ड करवाना चाहिए, क्योंकि ऑनलाइन इतने सारे हम अब टेक्निकल हमें नॉलेज नहीं होती। यूट्यूब पर इतने सारे वीडियोज़ देखते हैं, अमेजोन पे अलग अलग प्राइस देखते हैं, तो प्राइस को भी मैंने कंपेयर। अब एक टीचर होता है, उसको भी कहते हैं सभी कि टीचर हर जगह किसी भी प्रोडक्ट को लेने से पहले 4 जगह उसकी रिसर्च करता है। मैंने भी अपने लेवल पर जितनी थी रिसर्च की, और उसके बाद मैंने देखा कि कौन सा प्रोडक्ट मेरे लिए बेटर रह सकता है। इस मतलब प्राइस रेंज जो मेरा एक बजट था लगभग 70 से 80,000 तक का, उसमें मैंने सिर्फ पीसी की सोची थी, लेकिन उन्होंने पूरा मतलब 80,000 तक मेरा कंप्लीट पीसी के साथ, उसमें अपना पैनल है इसके साथ साथ, और कीबोर्ड माउस वगैरह, यानी जो भी प्रॉपर एक डेस्कटॉप हो सकता था वो 80,000 रुपये में मुझे प्रॉपर बना के उन्होंने दिया है। तो चलिए मैं इनसे जानता हूँ, क्योंकि मुझे इतना नॉलेज है नहीं कि इसमें कौन सा प्रोसेसर, कौन सा मदरबोर्ड, कौन सा ग्राफिक कार्ड यूज़ हो रहा है इस चीज़ के लिए, एक अच्छी गेमिंग के लिए। हालांकि मुझे गेमिंग पर्पज से नहीं चाहिए था, लेकिन फिर भी लाइव स्ट्रीमिंग के लिए भी अगर हम देखें तो एक अच्छा ग्राफिक कार्ड, एक अच्छा प्रोसेसर मैंने सुना था। हमने जो प्रोडक्ट यूज लिया वो प्रोडक्ट मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। हमने साजिद सर को 13400F प्रोसेसर दिया है इंटेल का Core i5। उसके बाद हमने साजिद सर को दिया है MSI का गेमिंग मदरबोर्ड B660M, जिसमें वाईफाई के साथ है 6.0। उसके बाद साजिद सर को हमने दिया है 4GB 1650 GeForce GTX ग्राफिक्स कार्ड। उसके बाद हमने 650 वोल्ट का पावर सप्लाई PSU हेवी ड्यूटी के लिए साजिद सर को दिया है। उसके बाद साजिद सर को हमने 16GB रैम हीट सिंक के साथ दी है एडाटा। उसके बाद 250 NVMe SSD साजिद सर को दी है लगा के पीसी बिल्ड कर। साजिद सर को 2TB डेस्कटॉप हार्ड डिस्क दी है ब्लू कलर की स्टोरेज डाटा के लिए। हमने साजिद सर को डेल का वायरलेस कीबोर्ड माउस दिया है जो उनके वर्क के लिए बेस्ट है। उसके बाद सैमसंग का मॉनिटर 24 इंच फुल HD मॉनिटर दिया है। मैं इस पीसी को सारा बिल्ड करके आपको चेक करवाता हूँ कैसा बना। तो दोस्तों आज मैं आपको सिस्टम बिल्ड करके दिखाऊंगा Core i5 13 जनरेशन 13400F। सबसे पहले हमने यूज लिया है जेब्रोनिक्स का कैबिनेट। गेमिंग कैबिनेट है, ये इसका गिलास है, ये अपन ने हटा दिया। इसमें अपन को मिला है 3 आगे की तरफ फैन मिला है लाइट के साथ, एक पीछे की तरफ है फैन। ये जेब्रोनिक्स का प्रीमियम कैबिनेट है, ये सबसे ज़्यादा बिकता है मार्केट में। ये अपने Core i5 13400F CPU है जो भी लेटेस्ट में है। इसको अनबॉक्स करते हैं और आपको कैसे पता चलेगा ये ओरिजिनल है या नहीं है। खुला हुआ बॉक्स है, इस कंपनी इस पर सील पैक करती है। सील आप चेक कर सकते हो ओपन है या नहीं है। Core i5 अपन ओपन करते हैं बॉक्स को। ये सील खुला है। इसके साथ साथ क्या क्या निकलता है, एक इंटेल का खुद का बुकलेट है। ये लोग अपन यहाँ से हटा देते हैं। ये इंटेल का हेवी फैन है जो अभी लेटेस्ट जनरेशन में आ रहा है। पहले नॉर्मल फैन आया करते थे, प्रीमियम फैन है, क्वालिटी अच्छी दी है कंपनी ने। ये CPU है, कंट्रोल प्रोसेस यूनिट।
इसकी साइज भी कंपनी ने पहले से बहुत अपग्रेड किया है और चेंज किया है। ये देखो आप, ये है दिमाग कंप्यूटर का। ओके, ये फैन हुआ अपना अनबॉक्स। उसके बाद चलता है मदरबोर्ड। चलते हैं मदरबोर्ड की तरफ। इसमें एक साथ और है, ये साथ इसके इंटेल i5 स्टिकर है। ये अपने MSI का मदरबोर्ड है B660M वाईफाई DDR4। चलो इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या निकलता है। ये अपने 13400F i5 i7 में लग सकता है मदरबोर्ड, सपोर्टेबल है। चलो देखते हैं इसमें क्या क्या कंपनी प्रोवाइड करवाती है अपन को। ये सील है कंपनी की लगी हुई। MSI। इसके साथ एक ड्राइवर का CD है। इसके वाईफाई एंटीना 6.0 के लिए दिया है कंपनी ने, साथ 2 एंटीना, 2 SATA केबल है। इसका ब्लेड है जो अपन को कैबिनेट में सेटअप करना है। एक शानदार स्टिकर है ड्रैगन का, और इसका MSI का चूजिंग MSI एक बुकलेट है साथ। इस पर आप रजिस्टर कर सकते हो MSI प्रोडक्ट अपनी वारंटी के लिए। ये कंपनी ने स्क्रू दिए हैं, SSD सेट करना हो, NVMe जो मदरबोर्ड पर लगती है उसके लिए। गीगाबाइट का 4GB 1650 ग्राफिक्स कार्ड है, GeForce GTX 1650। आप गेमिंग का शौक रखते हो तो आपके लिए बेस्ट है। ऑनलाइन डिजिटल आपको काम में लेना है उसके लिए भी बेस्ट है। एडिटिंग हुआ, गेमिंग हुआ, उनके लिए। चलो इसको अनबॉक्स करते हैं। जैसे इस पर सील लगा हुआ है, सील अपन अनबॉक्स कर रहे हैं। इसके साथ देखते हैं क्या क्या निकलता है। गीगाबाइट का 4GB 1650 ग्राफिक्स कार्ड है। ये कंपनी क्या प्रोवाइड करवाती है अपन को साथ इसके साथ कंपनी ने केवल बुकलेट प्राप्त दिया है जिससे अपन गाइड कर सकते हैं, गाइड ले सकते हैं ये कैसे लगेगा मदरबोर्ड पे और क्या क्या वर्क होगा, कैसे इंस्टॉल होगा ड्राइवर। उसके बाद WD 250GB NVMe SSD है 3300 Mbps स्पीड पे। इसको अनबॉक्स करते हैं। ये इसके साथ बुकलेट है, गाइड बुक है। ये एकदम स्लिम 250GB SSD है जो अपन को सिस्टम में विंडो इंस्टॉलेशन करेंगे N570 SN570। उसके बाद अब स्टोरेज के लिए अपने 2TB ब्लू हार्ड ड्राइव लिया है। 650 कूलर मास्टर SMP है, 230 वोट सपोर्टेबल। एक गाइड बुक के साथ, पावर कोड है। ये 650 PSU है पावर सप्लाई जो अपन गेमिंग पीस में अपने लगाएंगे। ये अपने ADATA की हीट सिंक के साथ 16GB रैम है जो आपके पीसी को स्पीड इंक्रीज करेगी। इसका लुक देखो, हीट सिंक के साथ है ADATA XPG।